अभी हम लोग आंदोलन करने के लिए पूरे प्रदेश में, पूरे ब्लॉक में जा रहे हैं। हम लोगों को सरकार जो है सो पीडीएस का लाइसेंस दिया, हम लोग स्पष्ट एग्रीमेंट है, जो पैसा लेकर सामान खरीदेंगे या बांटेंगे, उसमें मेरा कमीशन था, उसको बंद कर दिया। उस साजिश के तहत हम लोगों को मूल बात है कि जब सरकार ने कानून बनाया कि वन नेशन वन कार्ड है, तो हम लोग को वन नेशन वन कमीशन, वन नेशन वन मानदेय क्यों नहीं दे रही है? मूल बात है ये। दिल्ली में राष्ट्रीय राजधानी है, 2 रुपया किलो कमीशन है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के राज गुजरात में 1.5 रुपया किलो कमीशन। राजस्थान में कांग्रेस की सरकार है, 30,000 रुपया का पिछला महीना दिसंबर में घोषणा किया गया कि हम लोग 30,000 रुपया डीलर को मानदेय देंगे। बिहार में क्यों सोतेला व्यवहार किया? हम लोग अभी घूम रहे हैं, 24 में चुनाव है, 25 में चुनाव है। हम लोग के डीलर के हित में जो भी सरकार काम करेगा हम लोग उसको अपना समर्थन देंगे, और जो नहीं करेगा उसको हम लोग उखाड़ फेंकेंगे। तो आप देख रहे हैं पक्की खबर, सच है तो खबर है। आज जाले प्रखंड मुख्यालय से एक सच्ची तस्वीरें आपको दिखा रहा हूं। जन वितरण प्रणाली के दुकानदारों से हमारी बात हुई। अब फेयर प्राइस एसोसिएशन दरभंगा जिला के महामंत्री और दरभंगा जिला के अध्यक्ष हमारे साथ है। इनसे बात करके जानना चाहेंगे कि आज के मीटिंग के बाद ये क्या विचार विमर्श आप लोगों के सामने रखते हैं। जी सर, सबसे पहले स्वागत है आपका पक्की खबर चैनल पर। को भी शुभकामना है मेरा। हम लोगों का आज बैठक था, मूल रूप से संगठन का चुनाव कराना था। चुनाव हम लोगों का हो गया। चुनाव में जितने हमारे साथी आए हैं उनको शुभकामना हमारी तरफ से है, और हमारे दत्ता जी जो प्रखंड आपूर्ति पदाधिकारी थे, उनका विदाई समारोह था, उनको भी शुभकामना दिए। और हम लोगों का आगे है कार्यक्रम 7, 8, 9 हम लोग सांकेतिक हड़ताल करेंगे। जैसे मशीन हम लोगों का बंद रहेगा, दुकान हम लोगों का बंद रहेगा 3 दिन। और 22 मार्च को हम लोगों का दिल्ली में संसद मार्च है। क्योंकि हम लोगों को सरकार जो है सो पीडीएस का लाइसेंस दिया, हम लोग स्पष्ट एग्रीमेंट है, जो पैसा लेकर सामान खरीदेंगे या बांटेंगे, उसमें मेरा कमीशन था, उसको बंद कर दिया। उस साजिश के तहत क्या किया है, तो पहले प्रधानमंत्री के नाम पर 5 किलो फ्री दिया। अभी वो क्या किया, दिसंबर में तो घोषणा किया जो 1 जनवरी से हम जो है सो 5 किलो फ्री वाला जो है सो बंद कर रहे हैं। अब पैसा वाला जो 5 किलो है उसी को फ्री कर दिए। तो तुम फ्री बांटोगे तो हमको पहले मानदेय दे दो, हमको सरकारी सेवा घोषित कर दो, हम बांटने के लिए तैयार हैं। हम ऐसा बाकी राज्यों में हुआ है जो डीलर से आप लोगों के जो मामलात हैं उनसे जुड़े हुए लोगों को सरकारी कर्मचारी माना गया? 4-5 राज्य में ऐसा हुआ। अभी हाल में राजस्थान में कैबिनेट में घोषणा हुआ है, तमिलनाडु में, केरल में पहले से चल रहा है, जिसका सरकार सर्वे भी करा चुकी है। तो कहीं ना कहीं बिहार इस मामले में काफी पीछे है। बिहार पीछे है, इसीलिए आप लोग 7, 8, 9 फरवरी को 9 फरवरी को हम लोगों का दुकान बंद रहेगा, 3 दिन सांकेतिक हड़ताल है। और 22 तारीख को हम सारे विक्रेता, एक विक्रेता हम लोग दिल्ली मार्च करेंगे सरकार के विरोध। सरकार का एक ऐसा फैसला जो इन लोगों को मार्च करने पर, इन लोगों को अपना समय नष्ट होने के बाद किसी का भी समय जब बर्बाद होगा तो कहीं ना कहीं उसका जो परिणाम है वो कुछ इसी तरह का देखने को मिलेगा। अब हमारे साथ दरभंगा जिला के महामंत्री हैं फेयर प्राइस एसोसिएशन के, इनसे भी चर्चा करना चाहेंगे कि आज के इस मुख्य शुभ अवसर पर क्या कहना चाहते हैं। जी सर, अभी हम लोग आंदोलन करने के लिए पूरे प्रदेश में, पूरे ब्लॉक में जा रहे हैं, हर ब्लॉक में जा रहे हैं। उसी के तहत यह एक जाले प्रखंड में भी हम लोगों का एक बैठक था। आज जाले के लोग अपना सब प्रतिनिधि भी आज नया में फिर रिवाइव किए, चुने हैं। और हम लोगों को मूल बात है कि जब सरकार ने कानून बनाया कि वन नेशन वन कार्ड है, तो हम लोग को वन नेशन वन कमीशन, वन नेशन वन मानदेय क्यों नहीं दे रही है? मूल बात है ये। मूल बात है, हम लोग को जब यहाँ पर दिल्ली में राष्ट्रीय राजधानी है, 2 रुपया किलो कमीशन है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के राज गुजरात में 1.5 रुपया किलो कमीशन है। इस स्थिति में अभी जो है सो छत्तीसगढ़ में सरकारी नौकरी की घोषणा की गई है। यहाँ राजस्थान में कांग्रेस की सरकार है, 30,000 रुपया का पिछला महीना दिसंबर में घोषणा किया गया कि हम लोग 30,000 रुपया डीलर को मानदेय देंगे। पांडेचेरी में 10 वर्ष है, कश्मीर में है, केरल में है, यहाँ सब मानदेय दिया जा रहा है। तो आखिर बिहार में क्यों सोतेला व्यवहार किया जा रहा है? तो हम लोग अभी घूम रहे हैं, 24 में चुनाव है, 25 में चुनाव है। हम लोग के डीलर के हित में
जो भी सरकार काम करेगा हम लोग उसको अपना समर्थन देंगे, और जो नहीं करेगा उसको हम लोग उखाड़ फेंकेंगे। हर हालत में करो मरो की स्थिति है। मात्र 10 किलो से 5 किलो दाना कर दिया, उसमें 70 पैसा कमीशन मिलता था, अभी कह रहा है 20 पैसा ज़्यादा देंगे। आज हम बांटेंगे 6 महीना बाद पैसा 2000 1000 आएगा, उससे हमारी क्या होने वाली है। तो हम लोगों का 2023 में 2024 और 25 की चुनाव से पहले की तैयारी है कि हम लोग हर जगह हर स्थिति में उसी पार्टी का समर्थन करेगा डीलर, और हर विधानसभा में हम लोगों का 200 से ऊपर डीलर है जो 50,000 वोट का मालिक है। और हम लोग 5.5 लाख बिहार भारत में जन वितरण विक्रेता हैं, उसमें 24 लाख 25 लाख परिवार होता है। एक जो है डीलर के दुकान से 5 परिवार मिनिमम जुड़ा हुआ है, और हम भारत सरकार से लेकर बिहार सरकार को उखाड़ फेंकेंगे अगर हमारी मांग मतलब चुनाव से पहले नहीं मान ली गई तो। बहुत बड़ा जो एक संकल्प इन लोगों ने ले लिया है सरकार के खिलाफ, सरकार के विरोध, सरकार का एक ऐसा फैसला जो इन लोगों को ये स्टेप लेने पर मजबूर कर दिया। आप देख रहे थे पक्की खबर, सच है तो खबर है। अगर आपको सच्ची खबर हो सुनना तो पक्की खबर को जरूर चुनना। तो अब देर किस बात की, अभी सब्सक्राइब करें हमारे YouTube चैनल पक्की खबर को। पक्की खबर, सच है तो खबर है।